गिरीश आपका स्वागत करता हूं हमारे अपने चैनल फिजियोलॉजी टेक में। दोस्तों आज की वीडियो में हम बताने वाले हैं फोटोनिक्स का जो नया बार हमारे पास रिपेयर होने के लिए आया है उसमें क्या दिक्कत है वो मैं आपको बताऊंगा और साथ ही दोस्तों इसका सॉल्यूशन करेंगे। तो वीडियो को बने रहिए, वीडियो स्टार्ट करते हैं। हमारे पास है फोटोनिक्स कंपनी का प्योर साउंड 101 जो कि साउंड बार विथ वायर्ड वूफर के साथ है। दोस्तों इसमें क्या दिक्कत आ गई है, ये रहा हमारे पास, ये आ गया है हम सर्विस सेंटर पे। मेरे पास दोस्तों सर्विस सेंटर है फोटोनिक्स का, तो इसलिए मेरे पास आया है रिपेयर होने के लिए। तो उसमें दिक्कत क्या है सबसे पहले हम वो बता देते हैं। तो दोस्तों ये रही बार और ये रहा इसका बुफर है ना। सबसे पहले ये दोनों को अलग अलग कर लेते हैं। ये निकाल ली हमने बार, ये रही आपके सामने बार, इसको रख देते हम यहाँ। तो ये बार हमने निकाली और ये रहा बुफर, इसको भी हम अलग कर लेते हैं ना। ये बुफर भी हमने अलग कर लिया। इसकी पन्नी निकाल के मैं आपको बता देता हूँ। ये रहा बुफर जो कि इसमें ब्रांडिंग है फोटोनिक्स की, वो मैं आपको बता देता हूँ। ये इसको इस साइड से खिसका लेते हैं। ये रही इसमें फोटोनिक्स की ब्रांडिंग, ये सामने दिख रही है आपको फोटोनिक्स की ब्रांडिंग। ये बुफर है जो कि 10 प्योर साउंड 101 के साथ मिलता है और इसमें ये केबल पीछे दे के रखी हुई जो कि रेड कलर की ये केबल दे के रखी। तो इसका हम इसको सबसे पहले मैं आपको बजा के बताता हूँ इसमें क्या दिक्कत आ रही है। तो हम ये बाहर है, इसको हम निकाल लेते हैं। तो ये निकाल ली हमने बार, ये आपको दिख रही है। ये रही बार आपके सामने जो कि काफ़ी लुक वाइज है, देख ली पैटर्न भी काफ़ी अच्छा है इसका, पूरा नया बार है। इसमें शॉर्ट सर्किट की वजह से इसकी जो है आईसी शॉर्ट हो गई और यहाँ पे देख ली फोटोनिक्स कंपनी की ब्रांडिंग भी है फ्रंट पे ही। तो हम इसको सबसे पहले चेक कर लेते हैं इसमें दिक्कत क्या है। तो हम इसका जो वायर है निकाल लेते हैं सबसे पहले। ये वायर हमने निकाल लिया, ये इसको हम रख देते यहाँ कोने में इस साइड से, ये रख दी। इसमें इसका मॉडल नंबर भी लिखा हुआ है, ये 101 OPOR 1272। तो इसको हम ये प्लग में लगा लेते हैं। इस तरीके से हमने प्लग में लगा लिया और इसकी जो केबल दिख रही है बुफर की, ये रही, इसको हम खोल लेते हैं। तो ये हमने केबल खोल ली है पूरी, ये खोल लिया। अब हमको इसको लगाना है इसमें, ये जो आपको येलो कलर का ये दिख रहा है पोर्ट, इसको हमको यहाँ लगा लेना। तो हम इसमें लगा लेते हैं और दोस्तों हम इसको चालू कर लेते हैं। तो चालू कहाँ से होगा, ये इसमें आपको ये बटन दिए, यहाँ पे ऑन ऑफ दिया हुआ है, ये वॉल्यूम का ये एडजस्ट हुआ और ये देखना। तो यहाँ से इसको ऑन कर दें। पावर ऑन हो चुका है। अब सबसे पहले अब हम इसको पहले पेयर कर लेते हैं मोबाइल के अंदर। हो चुकी है हमारी डिवाइस। अब हम इसको चला के बता देता हूँ इसमें मतलब दिक्कत क्या आ रही है। तो इसमें साउंड हम चेक कर लेते हैं क्या इशू आ रहा है। तो ये साउंड चल रहा है इसमें, लेकिन क्या ये बुफर वगैरह काम नहीं कर रहा है। बुफर में साउंड ही नहीं आ रहा है। ये बुफर काम ही नहीं कर रहा है, इसलिए ये दिक्कत है। वैसे तो इसका साउंड आ रहा है। तो हम क्या करते हैं इसको, दोस्तों जैसा कि मैंने बताया ये बाहर में जो कि 101 है फोटोनिक्स की, इसका जो है बुफर काम नहीं करे। तो बुफर काम इसलिए नहीं करे क्योंकि इसमें जो है एक जो पावर से इससे कनेक्ट होती है, जो बुफर को कनेक्ट करती है, वो आईसी जो है शॉर्ट हो गई है। इस चक्कर में हम इसका बुफर की जो है पूरी की पूरी प्लेट बदलेंगे। तो प्लेट हमारे सामने मैं आपको बता देता हूँ प्लेट कहाँ। तो दोस्तों ये प्लेट रही आपके सामने, ये मैं इसको ओपन कर लेता हूँ। नई प्लेट है पूरी की प्लेट, ये पूरी की पूरी प्लेट हमको बदलना पड़ेगा।
तो वो वीडियो में आपको बताऊंगा। ये देख लीजिए, ये प्लेट है, ये पूरी की पूरी, इसमें पावर आवर सारी चीज़ें इसमें इनबिल्ड है। इसको हमको बदलना होगा। तो हम इसको सबसे पहले ओपन कर लेते हैं। ओपन कहाँ से होगा वो भी मैं आपको बता देता हूँ। वीडियो पूरा देखिए, ज़रा भी स्किप नहीं कीजिएगा। तो ये रहा बोर्ड, हम इसको ओपन कर लेते हैं। सबसे पहले हम इसका प्लग निकाल देते हैं यहाँ से। ये प्लग निकाल दी हमने, ये हो गया ऑफ, ठीक है। अब इसको हमको ओपन करना है, तो हम ओपन कर लेते हैं। तो ये रही बाहर आपके सामने। अब इसको हमको ओपन करना है, तो हम इसको रख लेते हैं यहाँ। हमें अब इसको ओपन करना है। यहाँ में ये बैक साइड से ओपन होगी। यहाँ पे ये मॉडल नंबर लिखा हुआ है, मॉडल नंबर आपको दिख रहा है सामने ही। मॉडल नंबर यहीं पे कुछ स्क्रू लगे हुए हैं, 1 2 3 4 5 6 स्क्रू लगे हैं, और इस साइड भी लगे हुए हैं। 1 2 3 और 4 स्क्रू इधर लगे हैं। तो इसी को खोलना है। इसके बाद हम इसका जो है बोर्ड चेंज करेंगे। तो हम इसको खोल लेते हैं टूल की सहायता से। तो यहाँ से स्टार्ट करते हैं खोलना। ये स्क्रू हमने सारे यहाँ पे रख दिए। अब ये तो हम इसको निकाल लेते हैं। तो ये दोस्तों ये निकल चुका है आपके सामने। इसमें ये देखे रखे हुए, ये रहा बोर्ड, जैसा कि मैंने आपको बताया था। ये हमारे पास नया बोर्ड है, और ये सेम बोर्ड आपको दिख ही रहा है, सेम बोर्ड है। तो इसको, ये वाला बोर्ड हमको इसमें लगाना है, और ये ओल्ड वाला हमको निकालना है। तो इसको अभी फ़िलहाल में हम रखते हैं साइड में, और सबसे पहले ओल्ड बोर्ड को हमको निकाल लेना है। तो ओल्ड बोर्ड निकालने के लिए हमको क्या करना है, ये वाली पिन निकालना है सबसे पहले। तो हम ये वाली पिन निकाल लेते हैं। तो ये हमने एक तरफ की पिन तो निकाल ली, ठीक है। उसके बाद ये दो लगे हुए हैं, जो 2 वायर, ये साउंड का होगा, इसलिए ये वायर भी हमको निकाल लेना है। ये वायर भी हम निकाल लेते हैं। तो ये आपके सामने ये वाला भी हमको निकाल लेना है। ये दोनों केबल है, ये एक निकल चुकी है और दूसरी भी निकल चुकी है। दोस्तों ये दोनों निकल चुकी है, और ये सामने रहा आपका बोर्ड, और इसको हम रख देते हैं साइड में। और उसके बाद ये नया बोर्ड है, तो हमको इसमें लगा देना। तो हम इसको इस तरीके से ऐसे करके, और ये केबल है, पावर केबल, ये लग चुकी है, ये केबल भी लग चुकी है, ठीक। उसके बाद हम बफर को लाते हैं सामने। ये रहा बफर, ये। अब इसको हमको वाली पिन लगानी है। फिलहाल में इसमें एक स्क्रू लगा लेते हैं, ये। और एक इस साइड यहाँ पे लगा। अब इसको कनेक्ट
Get ready to port to the future. Bluetooth mode. Your device is ready to pair. You are now connected to your Pure Sound 101. कनेक्ट हो चुकी है और इसको हमको ये बफर वगैरह भी बजने लगा है दोस्तों, ये भी बजने लगा है। बफर भी बजने लगा है, अब साउंड आने लगा है बफर में भी, ये इसके साथ भी साउंड आने लगा है। बोर्ड बदल दिया है हमने, ये वाला बोर्ड, ये पुराना बोर्ड था, इसमें कुछ सावट हो गया था। ये बफर में भी साउंड आने लगे। देखिए साउंड आपको सुनाया, साउंड ये प्योर साउंड 101 जो कि साउंड का विथ वायर्ड बफर है। ये साउंड एक नंबर है इसका। तो दोनों मतलब हमने जो बोर्ड डाला उसकी वजह से ये इसका बफर भी काम करने लगा है, जो कि फोटोनिक्स का प्योर साउंड 101 साउंड बार विथ वायर्ड बफर है दोस्तों। दोनों कंप्लीट हो चुके हैं, इसका साउंड भी मैंने आपको बता दिया। तो दोस्तों अगर इससे कोई रिलेटिव इशू आता है तो आप मुझे संपर्क कर सकते हैं। मेरा इंदौर में सर्विस सेंटर है फोटोनिक्स का, तो कोई भी आपसे फोटोनिक्स से प्रोडक्ट रिलेटिव कोई भी इशू आता है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों अगर वीडियो आपको पसंद आई तो दोस्तों लाइक करना और नए हो तो हमारा चैनल सब्सक्राइब जरूर करना। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।